वाव, देखो दोस्तों ये है पुलिस कार। ये पुलिस कार यहाँ से आई, क्यों रुक गई? देखो दोस्तों मैं तुमको बताता हूँ क्यों रुक गई। ओहो, देखो दोस्तों, वाव, ये है एम्बुलेंस। वो एम्बुलेंस पर क्या है? देखो दोस्तों, वाव, ओहो, देखो दोस्तों उसके ऊपर तो खरगोश है। वाव, चलो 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 दोस्तों, मैं तुमको आगे से बताता हूँ। वाव, देखो दोस्तों ये क्या है? ये है आर्मी वाले गाड़ी। देखो दोस्तों, ओहो, ये आर्मी वाली गाड़ी पर कौन सा है? ओ, ये तो गिरुर है। देखो दोस्तों, वाव, ये गिरुर क्या कर रहा है? देखो दोस्तों, ओहो, ये आर्मी वाली गाड़ी यहाँ से चलेगी। ब्रुम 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 ब्रुम। देखो दोस्तों मैं तुमको सब से चला के दिखाता हूँ, पहला उसको देख लो। वाव, ये क्या है? ये है काऊ, ये है मिनी बस। ये मिनी बस पर तो काऊ है, काऊ। देखो दोस्तों, ओहो, ये क्या है? ये है ट्रक। ये ट्रक पर कौन सा है? देखो दोस्तों, चलो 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 मैं तुमको दिखाता हूँ। वाव, ये है वाघ। देखो दोस्तों, वाव, टाइगर। देखो दोस्तों कौन सी मुट्ठी पर कर दिखाता है? देखो दोस्तों वो तो खा गाएगा। देखो दोस्तों, वाव, ओहो, ये है जीसीबी। वो जीसीबी पर कौन सा है? देखो दोस्तों, ओहो, ये है कुत्ता। देखो दोस्तों, वाव, बहुत अच्छे अच्छे कुत्ता है। चलो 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 आगे से बताता हूँ। वाव, ये क्या है? ये है आइसर। देखो दोस्तों आइसर पर कौन है? वाव, ये तो है टाइगर, दूसरा टाइगर। देखो दोस्तों, वाव, कितने प्यारे प्यारे जंगली जानवर यहाँ से आए हैं। देखो दोस्तों, हो, ये है बतख। देखो दोस्तों, वाव, बहुत अच्छी अच्छी येलो कलर की कार है। ओहो, चलो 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 मैं तुमको बताता हूँ। वाव, कितने प्यारे प्यारे हैं। ये है ऑटो रिक्शा। देखो दोस्तों ऑटो रिक्शा पर क्या है? ये है कुकड़ा। देखो दोस्तों, चलो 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 मैं तुमको दिखाता हूँ। वाव, कितने प्यारे प्यारे कुकड़े हैं। ओहो, ये है केटीएम बाइक। देखो दोस्तों, वाव, ये केटीएम बाइक पर तो कौन है? ये तो है घोड़ा। देखो दोस्तों मैं तुमको बताता हूँ। वाव, ओहो, देखो दोस्तों, वाव, ओहो, ये है कुत्ता। ये कुत्ता क्या कहता है? देखो दोस्तों, ये तो मुड्डे लाता है। वाव, ये है ब्लैक फिल्म वाली स्कॉर्पियो पर है। देखो दोस्तों, वाव, ओहो, हेलीकॉप्टर। हेलीकॉप्टर पे क्या है? देखो दोस्तों, वाव, ये है काऊ। देखो दोस्तों, व्हाइट कलर वाले काऊ। देखो दोस्तों, वाव, ये काऊ कितनी प्यारी है। ओहो, देखो दोस्तों यहाँ पुलिस कार यहाँ से आई, ऐसे रुक गई है। ये पुलिस कार वो सबको देख के रुक गई है। देखो दोस्तों कितने प्यारे प्यारे हैं जंगली जानवर आए हैं, वो सब गाड़ियां पर आया है। देखो दोस्तों, वाव वाव, देखो दोस्तों ये एक स्कालिया स्पाइडरमैन। देखो दोस्तों, चलो चलो चलो, वो तो गन के लेके खड़ा है। देखो दोस्तों, वाव, देखो दोस्तों, वाव, उसका नाम है विजय। देखो दोस्तों, वाव, चलो चलो चलो, AK-40 गन रखता है। चलो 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 मैं तुमको उसको पास के गन लेके जा रहा हूँ, वो सब जंगली जानवर को मार देता हूँ। देखो दोस्तों, देखो देखो दोस्तों, वाव, देखो दोस्तों, चलो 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 चलो, ये है काऊ, चलो उसको भी मारना पड़ेगा। ओ वाव, देखो दोस्तों, ओहो, ये है कुत्ता। देखो दोस्तों, चलो चलो उसको भी गोली मारना पड़ेगा। ओ वाव, देखो दोस्तों, चलो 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 चलो, ये है घोड़ा। चलो चलो उसको भी गोली मारना पड़ेगा। ओ वाव, चलो चलो चलो, देखते रहो बच्चे, देखते रहो। वाव, चलो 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 उसको भी गोली मारना पड़ेगा। वाव, ओहो, कितने प्यारे प्यारे। चलो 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 उसको भी गोली मारना पड़ेगा। ओ वाव, देखो दोस्तों, चलो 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 उसको भी गोली मारना पड़ेगा। ओ वाव, देखो दोस्तों, चलो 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 चलो, ये है कुत्ता, चलो उसको भी गोली मारना पड़ेगा।
फ्युं, वाव। देखो दोस्तों, चलो चलो चलो, उसको भी गोली मारना पड़ेगा। ओ फ्युं, वाव। चलो चलो, देखो दोस्तों कितने अच्छे अच्छे ये काऊ है। चलो उसको भी गोली मारना पड़ेगा। फ्युं, वाव। देखो दोस्तों, चलो चलो चलो, गिरुर, वो गिरुर को गोली मारना पड़ेगा। फ्युं, ओहो, ये नहीं को इसको गोली मारा, वो नहीं मारा। देखो दोस्तों, चलो चलो चलो, उसको दूसरी गोली मारता हूँ। ओ फ्युं, वाव। ओहो, ये तो आर्मी वाली गाड़ी पर खड़ा है। देखो दोस्तों, उसकी टोप भी ऊंची कर दी है। चलो चलो, तीसरी गोली मारता हूँ। फ्युं, वाव। ओहो, ये, चलो चलो, देखो दोस्तों ये भी मर गया। वाव। देखो दोस्तों, सब जंगली जानवर यहाँ से मर गया। तो देखो बड़ी बच्चों, आज का वीडियो कैसा लगा, और अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक और शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर ही लेजो बच्चों।